किसी भी ऐसी तंजीम से या किसी भी ऐसे फ़र्ज से जो आवाम के ख़िलाफ़, रियासत के ख़िलाफ़ दहशत गर्दी में जो है वो मुलव्वस हो, ऐसे वाक़यात में मुलव्वस हो, उसके साथ बातचीत या मुज़ाकरात वाली जो बात है, ये नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो अजलास हुआ है, उसमें अस्करी और सियासी क़यादत मौजूद थी। उसमें दोनों तरफ ये बड़ा वाज़े तौर पे ये रिज़ॉल्व हुआ है कि दहशत गर्द किसी भी फ़र्द या तंजीम से जो है वो मुज़ाकरात नहीं होंगे।